दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे चाइना की एलईडी की बैकलाइट कैसे रिपेयर की जाए। दोस्तों इसको डिक्लेयर करने के लिए आपको एलसीडी को ऊपर नीचे करके देखना पड़ेगा। आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी थोड़ी ना लाइट पिक्चर आएगी इसमें। दोस्तों इस केस में हमारी आवाज़ आती रहेगी इसमें, लेकिन पिक्चर नहीं आएगी। अब हम आपको रिपेयर करके दिखाते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बैकलाइट टेस्टर से इसके वोल्टेज चेक करेंगे। दोस्तों इस पर कोई भी वोल्टेज शो नहीं हो रहा, इसका मतलब है कि हमारी बैकलाइट ही ख़राब है। दोस्तों ये वीडियो उन नए मैकेनिकों के लिए है जो अभी अभी सीआरटी टीवी से एलसीडी पर आए हैं। दोस्तों चाइनीज़ एलईडी का खर्चा कस्टमर के लिए 2000 रुपया आता है, दोनों स्टिप नहीं डालकर। अगर 3 हो तो 3 नहीं डालकर 2000 रुपया खर्चा लगेगा। दोस्तों सबसे पहले हमको दोनों एलईडी स्ट्रिप चेक करनी है। ये दोनों की दोनों ख़राब हैं। दोस्तों इसकी दोनों स्ट्रिप ख़राब है और हमको इसके वोल्टेज चेक करने के पता करने के लिए अब हम इसका एक एलईडी चेक करेंगे कितने वोल्टेज का। दोस्तों ये 6 वोल्ट शो कर रहा है, इसका मतलब कि ये 6 वोल्ट वाली स्ट्रिप है। दोस्तों इसमें 6 वोल्ट और 3 वोल्ट दो स्ट्रिप आती हैं। आपने चेक कर कर ही लगाना है कौन से वोल्टेज की है।
दोस्तों इसके ऊपर वाले किनारे जो स्टिप के बीच में दो गोल गोल छेद होते हैं स्टिप को फंसाने के लिए, उसको हम रगड़ेंगे ताकि जो हमारी स्टिप प्रॉपर तरीके से लग सके टेप के साथ।
दोस्तों पहले जैसे ही हमने इसके नेगेटिव पॉजिटिव कनेक्शन कर लेने हैं। नेगेटिव पॉजिटिव प्रॉपर तरीके से लगनी चाहिए। दोस्तों अब हम स्टार्ट कर देते हैं कि एलईडी स्ट्रिप ग्लो होती है कि नहीं होती। दोस्तों ये हमारी बैक लाइट ओके हो गई। अब हम आपको फिटिंग करके दिखाते हैं इसकी।